हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग। सो आज मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, फिर भी मैंने अपने आप को पुश किया और अपने डे को स्टार्ट किया। उसके बाद मैंने किया अपना रूम क्लीन, क्योंकि रूम क्लीन करने से मुझे बहुत पॉजिटिव फील होता है और मैं अपने काम को अच्छे से कर पाती हूँ। उसके बाद मैंने लिया शावर, क्योंकि शावर लेने से मुझे बहुत फ्रेश फील होता है। मेरी कितनी भी तबीयत ख़राब क्यों ना हो, मैं शावर ज़रूर लेती। मैंने अप्लाई किया मॉइस्चराइज़र एंड मॉइस्चराइज़र अप्लाई करने के बाद देन आई गेट रेडी फॉर द डे। रेडी होने के बाद मैंने की पूजा करने के बाद जो मुझे फीलिंग आती है ना गाइस, आई कांट एक्सप्लेन यू। मुझे बहुत ही अच्छा लगता है और मैं जब बीमार होती हूँ तब तो मैं ज़रूर पूजा करती हूँ। उससे मेरे मन को बहुत शांति मिलती है। आप जब बीमार होते हैं तो आप क्या करते हैं अपनी खुशी के लिए, जिससे आपको एनर्जेटिक भी फील हो और आपको खुशी भी मिले और आप अपनी बीमारी को भूल जाएं। सो पूजा करने के बाद मैंने किया अपना ब्रेकफास्ट और ब्रेकफास्ट करने के बाद मैंने किया अपने डे को स्टार्ट। सो गाइस, आप बताएं आपको मेरा ये व्लॉग कैसा लगा। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग।